अभी तुम फिर आत्माभिमानी बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। अपना कल्याण करते रहो। यहाँ चित्रों के सामने आकर के बैठो। कल्याण कैसे करो है? यहाँ चित्रों के सामने आकर बैठो। सामने आकर बैठने से कल्याण हो जाएगा है? चैतन्य चित्रों के सामने बैठने से कल्याण हो जाएगा। चैतन्य चित्र कैसे मिलेंगे? और कहाँ मिलेंगे है? जैसे है कैसे मिलेंगे? कैसे है कैसे? जैसे मिलिट्री को फ्लड में प्रैक्टिस कराई जाती है। अभी तुमको आत्माभिमानी बन बाबा को याद करने की प्रैक्टिस करनी है। मिलिट्री को क्या प्रैक्टिस कराते हैं? फ्लड में है? बाढ़ आई हुई होती है हाँ, तो उनको नाव से कूदा देते हैं, जहाज के नीचे डाल देते हैं इसी में। तो तुमको भी बाबा प्रैक्टिस कराए गए क्या? तो विषय वैसे नदी में डालने की प्रैक्टिस करा रहे हैं। अनुवाद तो ऐसे नहीं रूहानी मिलेगी के सिपाही को जब फ्लड में कुदाया जाए तो देह अभिमान में आ जाए। अगर देह अभिमान में आए तो खराब हो जाएगी। हाँ, डूब जाएगी। तो माया रावण देह अभिमानी बनाई देती, तुम उसके चंबे में नहीं आओ। क्या करो? यहाँ चित्रों के सामने आकर बैठो। जैसे मिलिट्री को फ्लड में प्रैक्टिस कराई जाती है, अभी तुमको आत्माभिमानी बन बात को याद करने की प्रैक्टिस करनी। बात कहते हैं तुम तो मेरे बच्चे हो ना, तुम कोई माया रावण के बच्चे तो हो नहीं जो तुम देह अभिमानी में आ जाओ। बजाय तैरने के डूबने उतराने लगो। देह अभिमानी बनने से तुम माया के बन जाते हो। अगर तुम आत्माभिमानी बन करके रहो तो बल तुम्हें विषय वैसे ही नदी में खुदाई दिया जाए तो भी तुम पार जाओगे, डूबने वाले नहीं हो। मैंने तुमको यहाँ पाठ बजाने के लिए भेजा था। निर्जनों के पाठ बजाओ, लगाओ में क्यों आते हो है? अगर लगाओ पैदा कर लिया तो फिर पाठधारी है ये बात भूल जाती। जो भी चाहता है उनका भी रहस्य मैं तुमको समझाता हूँ। ये सब भक्ति माई के शास्त्र हैं, इनमें कोई ज्ञान नहीं है। ज्ञान से तुमको सदगति मिलती है। क्या कहा?